नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में जिसका नाम है कैडीफाइलेट एलिक्सिर सिरप। कैडीफाइलेट सिरप बहुत ही फेमस है, बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। बात करेंगे कैडीफाइलेट सिरप के बारे में। तो कैडीफाइलेट सिरप बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। आप लोग कफ वाली खांसी के लिए इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सिरप चेस्ट के अंदर होने वाली कंजक्शन को ख़त्म करता है। आपके चेस्ट में अगर बलगम जमा हुआ है उसे भी ये बाहर निकालता है और आपके चेस्ट को, फेफड़ों को बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाता है। दोस्तों, इसके अलावा बहुत सारे लोगों को मौसम के बदलने पर सांस के या दमा के रोगियों को बहुत ही ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वहाँ पर भी आप लोग इस सिरप का, इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को निमोनिया होने जैसी दिक्कत रहती है या फिर कुछ ठंडा खा लेने पर उनको साथ के साथ खांसी या दमे जैसी समस्या होने लग जाती है। वहाँ पर भी आप लोग कैडीफाइलेट सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सिरप निमोनिया की समस्या होने पर उनको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाएगा और बहुत ही जल्दी उनको कफ से राहत देगा। दोस्तों, ये सिरप ब्रोन कोस पासमोलिटिक कफ एलिक्सिर सिरप है। आइए दोस्तों, बात करते हैं इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। इसमें थियोफाइलिन, इथानोएट ऑफ पिपराजिन पड़ा हुआ है 80 मिलीग्राम में, इफीडिन हाइड्रोक्लोराइड पड़ा हुआ है 12 मिलीग्राम में, गुइफेंशन पड़ा हुआ है 50 मिलीग्राम में और अल्कोहल पड़ा हुआ है 0.55 मिलीग्राम में। ये एक फ्लेवर्ड बेस में आता है जो एब्सोल्यूट अल्कोहल कंटेंट है। ये आपको सनसेट येलो कलर में मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके यूज़ के बारे में, क्या इसकी डोजेज़ हैं उसके बारे में। एडल्ट्स के लिए आप लोग 5 से 10 ml दिन में 2 बार या दिन में 3 बार इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, या अपने रोग की अवस्था के अनुसार अपने डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेंगे कि आपको दिन में कितनी बार और कितने ml इसका यूज़ करना है आपकी दिक्कत के हिसाब से। अगर आप लोग चिल्ड्रन के लिए, बच्चों के लिए इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, 6 साल से ऊपर के बच्चे के लिए, तो 2 से 5 ml यानी कि हाफ़ टी स्पून इसका दिन में 2 से 3 बार यूज़ किया जा सकता है। अगर आप इस मेडिसिन का, इस सिरप का गर्म पानी के साथ यूज़ करते हैं तो आपको इस सिरप का बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अब हम बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो जाइडस फोर्टिज़ा कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। प्राइस के बारे में बात करें तो 51 रुपीज़ और 70 पैसा यानी कि 51 रुपये और 70 पैसे में आपको ये 200 ml का सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 4 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। दोस्तों, कैडीफाइलेट सिरप बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही बेस्ट है। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।